दोस्तों यह बंदा टायर के अंदर वाले गियर की मदद से कुल्हाड़ी बना के तैयार कर देता है, जिसे देखकर तो आप भी हैरान हो जाओगे। पहले तो यहाँ पर यह टायर के बीच से इसको निकाल लेता है और फिर एक डिज़ाइन लेने के बाद में उसी तरीके से उसकी कटिंग करने लगता है। और लकड़ी की कटिंग होने के बाद में अब इसको अच्छी तरीके से शाइनिंग दी जाती है और एक लकड़ी में भी एक ड्रिल मशीन की मदद से छेद कर दिया जाता है और उसकी भी कलाकारी के लिए भेज दिया जाता है। और अब इसकी बिल्कुल अच्छी तरीके कटिंग होने के बाद इनमें ग्लू लगाकर इसको अच्छी तरीके से फिट कर दिया। और इतने यह बंदा बाकी काम कर रहा है। हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अब देखो यहाँ पर इसको अच्छी तरीके फायर मार दिया जाता है और इस कुल्हाड़ी के आखिरी की लुक निकल के आ चुकी है। आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।